आज हम इस नॉर्मल पानी से लेके दिल्ली की यमुना तक का पानी टेस्ट करेंगे इस TDS मीटर से और देखेंगे कि कौन सा पीने लायक है। रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 500 PS के नीचे का पानी ही पीने लायक है। तो देखते हैं क्या क्या पिया जा सकता है। सबसे पहले ये नॉर्मल पानी 80, पेप्सी ये 500 से भी ज्यादा है। अब रेड बुल की बारी 236। अब नारियल पानी 455। अब मैं आपको नाले का पानी और यमुना का हाल दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले सब्सक्राइब कर। सब्सक्राइब बटन बिल्कुल आपके लिए फ्री है। 642 ये कोल्ड ड्रिंक से फिर भी बेटर है। अब मैं आपको यमुना का हाल दिखाता हूँ। वाओ, जितना गंदा ये दिखता है उतनी